शुक्रिया साहब। तुम मेरी छोटी बहन है? तुम्हारा कोई घर बार नहीं है क्या जो ऐसे रोड पर सो रही हो? भैया वो हमारे घर ना जाने की एक मजबूरी है। हमारी भाभी, मेरी भाभी मुझ पे बहुत ज्यादा जुल्म करती थी। हर्षिता, तुमसे अब तक बर्तन भी नहीं धुले, ऊपर से मैंने देखा कि वॉशरूम में कपड़े अभी तक पड़े हैं, वो भी नहीं धोए तुमने। मेरी तबीयत बहुत ज्यादा खराब हो रही है, मुझे बुखार हो रहा है और सर्दी लग रही है। मैंने दवाई ली है, उतर जाए बुखार के धोती हूँ। चुप रहो, कब तक ये ड्रामे करोगी? सब बहाने तुम्हारे, बस काम से बचने के लिए। मुझे अच्छे से पता है मुझसे तो कोई काम होता नहीं है, ऊपर से ना फ्री में बैठ के खाना खाती रहती है, जब देखो तब। चल भाभी मेरी बात तो निकल यहाँ से। भाभी मेरी बात तो सुनिए, ऐसे मत निकालिए मुझे घर से बाहर, इतनी ठंडी पड़ रही है, ऊपर से भैया भी नहीं है घर पे। भाभी मैं सारे काम कर लूंगा, भाभी मेरी बात तो सुनो भाभी। तो भैया मेरे साथ यही हुआ था। अब बस इस आस में कि मेरा बड़ा भाई जिस दिन आएगा, क्या पता वो मुझसे मिलने आए एक बार। तो चल बहन घर वापस। भैया आप मेरी पीठ पीछे तेरे साथ इतने जुल्म हुए और मुझे पता तक नहीं चला। तेरा बड़ा भाई आ गया, अब उसको सबक मैं सिखाऊंगा। चल अब घर चल।